ये तो भाई जे पड़े आदमी होला वही कने मिलेला इने का लान बियाने से को ना मिलल पहिला मिलल ए किसान किसान रे खूब बढ़िया बोल के वीडियो बना हां नहीं बोल के यहां 8 8:30 हो रहा है कम से कम 30 40 जाए ठीक है आप लोग भी बैठ जाओ गिरी तो आदमी तो हालत खराब हो जाए। ए वाह हालत गंभीर बका इनकर। हां भाई माल लगातार 4 दिन से भेज रही तो हालत गंभीर ना होए नहीं क्वेश्चन रुको बाबू बहुत ज्यादा दीजिए रोसे रोसे ना दीजिए आदमी एमे बढ़िया बढ़िया बिल्डिंग गिरी है तन करना चाहिए जानकारी अरे मत कोई दादा हमारे बहुत रहुए हमारा टोला तो गरवा पर दिन बरवा के पेड़ हो मोती की ऐसे कि हिलचल बटा जी 5-6 दिन हो गए 5 दिन लगातार हो गए लगातार न गिरता हल्की गिरता लेकिन लगातार अरे भाई रोसे रोसे होता था